रावलपिंडी इस्लामाबाद में शायद ही कोई ऐसी शॉप हो जहां पर होम अप्लाइंसेस का काम तसल्ली बख्श किया जाता हो। मैं बात कर रहा हूं फारूक इलेक्ट्रिक वर्क्स की, जो कि लोकेटेड है रावलपिंडी के अंदरून शहर राजा बाजार में। फारूक इलेक्ट्रिक वर्क्स में हम आपको बेहतरीन क्वालिटी के किचन अप्लाइंसेस और एक्सेसरीज फराहम करते हैं जो कि किचन की तमाम ज़रूरियात को पूरा करता है। आज हम आपको दिखाएंगे कि जब हॉट प्लेट का ग्लास टूट जाए तो क्या होता है या इसमें क्या प्रॉब्लम आती है। याद रखेंगे, किचन अप्लाइंसेस को हमेशा एहतियात से इस्तेमाल करें। सेफ्टी इंस्ट्रक्शन को ज़रूर फॉलो करें ताकि बड़े हादसा से बचा जा सके। मज़ीद मालूमात और बेहतरीन किचन अप्लाइंसेस के लिए फारूक इलेक्ट्रिक वर्क्स पर ज़रूर आएँ। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।